वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल। मैं यूज़र आसिफ, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लखनवी प्लम्बर। आज की इस वीडियो में ये सुप्रीम कंपनी के 500 लीटर की टैंक के बारे में समझाएंगे और दिखाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं सुप्रीम कंपनी का है और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं ये 500 लीटर है और ये 4 लीटर्स है। इसकी प्लास्टिक बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही हैवी है। आप देख सकते हैं ये, इसको आप अंदर से भी देख सकते हैं। और इसके अंदर जो ये लिखावट जो देख रहे हैं आप, ये उभरी हुई है। सुप्रीम जो लिखा हुआ है ये उभरा हुआ लिखा हुआ है, यानी कि ये जो है फर्मे से ही लिखा हुआ है। ये चारों तरफ से आप देख सकते हैं और इसके अंदर चारों तरफ से इसके पॉइंट दिए हुए हैं। यहाँ पे इसको टैंक निपुल लगा सकते हैं यहाँ पे। और